मेरे बेटे को ना जब भी सर्दी खांसी लग जाती है तो मैं ये काढ़ा उसको पिला देती हूँ। पूरे दिन में 2 से 3 बार उसको हाफ़ कप काढ़ा पिलाती हूँ। अब उसको आदत हो चुकी है, अब वो पी लेता है। तो काढ़ा की रेसिपी में मैं सबसे पहले पानी ऐड करती हूँ। यहाँ पे मैंने 4 कप पानी लिया है। उसमें मैंने अदरक, राम तुलसी के कुछ पत्ते, हल्दी, दालचीनी और लौंग, इसके साथ ही मैं इसमें ताल मिश्री यानी कि पाम शुगर ऐड करती हूँ। ये सारी चीज़ें ना दोस्तों एंटी इन्फ्लेमेटरी है। इनमें सर्दी खांसी को ठीक करने की एबिलिटी होती है। इसमें मैंने यहाँ काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास साबुत काली मिर्च है तो आप उसे क्रश करके डाल सकते हैं, और अगर आपका बेटा बहुत छोटा है तो आप साबुत काली मिर्च डाल दीजिए, फिर उसे तीखा नहीं लगेगा। फिर इसे करीब 5-6 मिनट तक ठीक से उबालिए। जब आपका काढ़ा 1/3 रह जाएगा तब इसे छान के गर्मा गर्म पी लीजिए।